class KG first subject English. So today in English subject we will learn sound of vowel O words. Means आज English subject में हम vowel O वाले words पढ़ेंगे. vowel O वाले words कैसे लिखे जाते हैं, इनको कैसे पढ़ा जाता है, आज यही हम इस वीडियो में सीखेंगे. As we know, there are 26 letters in English alphabet. जैसा कि हम जानते हैं कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में कितने लेटर्स होते हैं, 26 लेटर्स होते हैं, जिनमें से 5 स्पेशल लेटर्स होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, हम वॉवेल बोलते हैं. और जो बाकी के बचे हुए 21 लेटर्स होते हैं उनको हम कॉन्सोनेंट बोलते हैं. तो जो वॉवेल होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू. और ए, ई, आई, ओ, यू को छोड़कर जितने भी लेटर्स बचते हैं उनको क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंट. उनको क्या बोला जाता है, कॉन्सोनेंट. जैसे बी, सी, डी, एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड. ये क्या है, ये है कॉन्सोनेंट. और ये क्या है, ए, ई, आई, ओ, यू, ये है वॉवेल. चलिए अब हम साउंड ऑफ वॉवेल ओ वाले वर्ड्स सीखते हैं. देखिए जो ओ लेटर है ना, इसका फोनिक साउंड होता है ओ. क्या होता है, ओ. मीन्स जब ये स्पेलिंग में आएगा तो हम इसको ओ बोलेंगे. व्हाट इज दिस, दिस इज एन ऑक्स. क्या है ये, ऑक्स है. स्पेलिंग ऑफ ऑक्स, ओ एक्स, ऑक्स, ओ एक्स, ऑक्स. देखिए ऑक्स की स्पेलिंग ओ से स्टार्ट हो रही है ना, और इसको बोलने पर हमें ओ फोनिक साउंड सुनाई दे रहा है. तो इसका मतलब क्या हुआ, ऑक्स साउंड ऑफ वॉवेल ओ वाला वर्ड है. देखिए ये है ऑक्स. ऑक्स मीन्स बैल. ऑक्स मीन्स बैल का यूज खेती में किया जाता है, खेत को जोतने में किया जाता है. बैल से बैलगाड़ी भी बनती है. व्हाट इज दिस, ये क्या है, दिस इज ए फॉक्स. क्या है ये है फॉक्स. स्पेलिंग ऑफ फॉक्स, एफ ओ एक्स, फॉक्स, एफ ओ एक्स, फॉक्स. देखिए फॉक्स बोलते टाइम हमें ओ साउंड सुनाई दे रहा है ना, और फॉक्स में ओ भी आ रहा है. तो इसका मतलब क्या है, ये साउंड ऑफ वॉवेल ओ वर्ड है. ये वॉवेल ओ वर्ड है. ये क्या है, ये है फॉक्स. फॉक्स मीन्स लोमड़ी. फॉक्स को ना सबसे चालाक जानवर बोला जाता है. इसको क्या बोला जाता है, ये ना जितने भी एनिमल्स होते हैं उनमें सबसे ज्यादा होशियार, इंटेलिजेंट, चालाक ये होता है. व्हाट इज दिस, दिस इज ए बॉक्स. क्या है ये है बॉक्स. स्पेलिंग ऑफ बॉक्स, बी ओ एक्स, बॉक्स, बी ओ एक्स, बॉक्स. देखिए ये क्या है, ये है बॉक्स. बॉक्स मीन्स डिब्बा. बॉक्स मीन्स क्या होता है, डिब्बा. बॉक्स में क्या करते हैं, बॉक्स में हमें कुछ भी सामान रखना होता है. बॉक्स में हम सामान रख सकते हैं, बहुत सारी चीजें हम रख सकते हैं. व्हाट इज दिस, दिस इज ए टॉप. क्या है ये है टॉप. स्पेलिंग ऑफ टॉप,
T-O-P, top. T-O-P, top. देखिए ये क्या है, ये है टॉप। टॉप मीन्स लट्टू। टॉप मीन्स क्या होता है, लट्टू। लट्टू कैसा होता है, लट्टू को ना हम गोल गोल घुमाते हैं। तो इसको ना जब हम जमीन पर गोल गोल घुमाते हैं तो ये बहुत जोर से घूमता है। आपने देखा होगा, आपने बेबलेट देखा होगा, आजकल बेबलेट चलते हैं। तो बेबलेट भी क्या है, एक टाइप का लट्टू है, उसको भी क्या बोलते हैं, टॉप बोला जाता है। What is this? This is a dog. क्या है ये? ये है dog. Spelling of dog? D-O-G, dog. D-O-G, dog. Dog means कुत्ता। Dog means क्या होता है, कुत्ता। डॉग कैसा एनिमल है, डॉग पेट एनिमल है। मीन्स डॉग एक पालतू एनिमल है, पालतू पशु है। डॉग को हम अपने घर पर पालते हैं। व्हाट इज दिस? दिस इज ए लॉग। क्या है ये है लॉग। स्पेलिंग ऑफ लॉग? L-O-G, log. L-O-G, log. देखिए ये क्या है, ये है लॉग। लॉग मीन्स आपने पेड़ देखा होगा, आपने ट्री देखा होगा। तो ट्री का जो तना होता है, मीन्स उसका जो ट्रंक पार्ट होता है, ट्रंक पार्ट के कटे हुए भाग को जब हम, उसका जो पेड़ का तना होता है उसको जब हम काट देते हैं तो उसका जो ये पार्ट होता है उसको बोला जाता है लॉग। व्हाट इज दिस? दिस इज ए पॉट। क्या है ये है पॉट। स्पेलिंग ऑफ पॉट? P-O-T, पॉट। P-O-T, पॉट। देखिए ये क्या है, ये है पॉट, और ये बहुत सारे पॉट्स रखे हुए हैं। पॉट मीन्स मटका। आपने गर्मियों में आपने अपने घर पर देखा होगा, गर्मियों में हम पॉट में, मटकों में पानी भरते हैं। इनसे क्या होता है, इनसे पानी ठंडा बना रहता है। व्हाट इज दिस? दिस इज ए कॉट। क्या है ये है कॉट। स्पेलिंग ऑफ कॉट? C-O-T, कॉट। C-O-T, कॉट। देखिए ये क्या है, ये है कॉट। कॉट मीन्स खाट या खटिया। आपने गांव में देखा होगा, इस टाइप के पलंग रखे होते हैं। इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है कॉट। कॉट मीन्स खाट या खटिया। कॉट आपको ज्यादातर गांव वाले घरों में देखने में मिलते हैं। व्हाट इज दिस? दिस इज ए बॉय। क्या है ये है बॉय। स्पेलिंग ऑफ बॉय? B-O by boy. B-O by boy. ये क्या है, ये है बॉय। बॉय मीन्स लड़का। बॉय को क्या बोला जाता है, लड़का। देखिए हमने साउंड ऑफ वॉवेल ओ वर्ड्स लर्न कर लिए हैं। उनकी स्पेलिंग हमने देख ली है कि कैसे लिखी जाती हैं, उनको कैसे बोला जाता है। अब है हमारा होमवर्क टाइम। तो आपका आज का होमवर्क है लर्न एंड राइट साउंड ऑफ वॉवेल ओ वर्ड्स। आपने इस वीडियो में जो वर्ड्स देखे हैं ना, वर्ड्स सीखे हैं साउंड ऑफ वॉवेल ओ वाले, आपको उनको लर्न करना है
और अपनी कॉपी में लिखना है। Hello kids, welcome you all Dolphin Digi lesson classes started by Dolphin, the School of Wisdom. Class KG first subject English. I am your teacher Miss Riya Tiwari. So today in English subject we will learn sound of vowel O words. मीन्स आज इंग्लिश सब्जेक्ट में हम वॉवल ओ वाले वर्ड्स पढ़ेंगे। वॉवल ओ वाले वर्ड्स कैसे लिखे जाते हैं, इनको कैसे पढ़ा जाता है, आज यही हम इस वीडियो में सीखेंगे। As we know, there are 26 letters in English alphabet. जैसा कि हम जानते हैं कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में कितने लेटर्स होते हैं, 26 लेटर्स होते हैं, जिनमें से 5 स्पेशल लेटर्स होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, हम वॉवल बोलते हैं, और जो बाकी के बचे हुए 21 लेटर्स होते हैं उनको हम कॉन्सोनेंट बोलते हैं। तो जो वॉवल होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू, और ए, ई, आई, ओ, यू को छोड़कर जितने भी लेटर्स बचते हैं उनको क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंट। उनको क्या बोला जाता है, कॉन्सोनेंट। जैसे बी, सी, डी, एफ, जी, एच, जे, के, एल, एम, एन, पी, क्यू, आर, एस, टी, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जेड। ये क्या है, ये है कॉन्सोनेंट। और ये क्या है, ए, ई, आई, ओ, यू, ये है वॉवल। चलिए अब हम साउंड ऑफ वॉवल ओ वाले वर्ड्स सीखते हैं। देखिए जो ओ लेटर है ना, इसका फोनिक साउंड होता है ओ। क्या होता है, ओ। मीन्स जब ये स्पेलिंग में आएगा तो हम इसको ओ बोलेंगे। व्हाट इज दिस, दिस इज एन ऑक्स। क्या है ये, ऑक्स है। स्पेलिंग ऑफ ऑक्स, ओ एक्स, ऑक्स, ओ एक्स, ऑक्स। देखिए ऑक्स की स्पेलिंग ओ से स्टार्ट हो रही है ना, और इसको बोलने पर हमें ओ फोनिक साउंड सुनाई दे रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ऑक्स साउंड ऑफ वॉवल ओ वाला वर्ड है। देखिए ये है ऑक्स। ऑक्स मीन्स बैल। ऑक्स मीन्स बैल का यूज खेती में किया जाता है, खेत को जोतने में किया जाता है। बैल से बैलगाड़ी भी बनती है। व्हाट इज दिस, ये क्या है, दिस इज ए फॉक्स। क्या है ये है फॉक्स। स्पेलिंग ऑफ फॉक्स, एफ ओ एक्स, फॉक्स, एफ ओ एक्स, फॉक्स। देखिए फॉक्स बोलते टाइम हमें ओ साउंड सुनाई दे रहा है ना, और फॉक्स में ओ भी आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये साउंड ऑफ वॉवल ओ वर्ड है। ये वॉवल ओ वर्ड है। ये क्या है, ये है फॉक्स। फॉक्स मीन्स लोमड़ी। फॉक्स को ना सबसे चालाक जानवर बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, ये ना जितने भी एनिमल्स होते हैं उनमें सबसे ज्यादा होशियार, इंटेलिजेंट, चालाक ये होता है। व्हाट इज दिस, दिस इज ए बॉक्स। क्या है ये है बॉक्स। स्पेलिंग ऑफ बॉक्स, बी ओ एक्स, बॉक्स, बी ओ एक्स, बॉक्स। देखिए ये क्या है, ये है बॉक्स। बॉक्स मीन्स
डिब्बा। बॉक्स मीन्स क्या होता है? डिब्बा। बॉक्स में क्या करते हैं? बॉक्स में हमें कुछ भी सामान रखना होता है। बॉक्स में हम सामान रख सकते हैं, बहुत सारी चीजें हम रख सकते हैं। What is this? This is a top. क्या है ये? ये है टॉप। स्पेलिंग ऑफ टॉप T-O-P, टॉप। T-O-P, टॉप। देखिए ये क्या है? ये है टॉप। टॉप मीन्स लट्टू। टॉप मीन्स क्या होता है? लट्टू। लट्टू कैसा होता है? लट्टू को ना हम गोल गोल घुमाते हैं। तो इसको ना जब हम जमीन पर गोल गोल घुमाते हैं तो ये बहुत जोर से घूमता है। आपने देखा होगा, आपने बेबलेट देखा होगा, आजकल बेबलेट चलते हैं। तो बेबलेट भी क्या है? एक टाइप का लट्टू है, उसको भी क्या बोलते हैं? टॉप बोला जाता है। What is this? This is a dog. क्या है ये? ये है डॉग। स्पेलिंग ऑफ डॉग D-O-G, डॉग। D-O-G, डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। डॉग मीन्स क्या होता है? कुत्ता। डॉग कैसा एनिमल है? डॉग पेट एनिमल है। मीन्स डॉग एक पालतू एनिमल है, पालतू पशु है। डॉग को हम अपने घर पर पालते हैं। What is this? This is a log. क्या है ये? ये है log. स्पेलिंग ऑफ log L-O-G, log। L-O-G, log। देखिए ये क्या है? ये है लॉग। लॉग मीन्स आपने पेड़ देखा होगा, आपने ट्री देखा होगा। तो ट्री का जो तना होता है, मीन्स उसका जो ट्रंक पार्ट होता है, ट्रंक पार्ट के कटे हुए भाग को जब हम, उसका जो पेड़ का तना होता है उसको जब हम काट देते हैं तो उसका जो ये पार्ट होता है उसको बोला जाता है लॉग। What is this? This is a pot. क्या है ये? ये है pot. स्पेलिंग ऑफ pot P-O-T, pot। P-O-T, pot। देखिए ये क्या है? ये है पॉट और ये बहुत सारे पॉट्स रखे हुए हैं। पॉट मीन्स मटका। आपने गर्मियों में आपने अपने घर पर देखा होगा, गर्मियों में हम पॉट में, मटकों में पानी भरते हैं। इनसे क्या होता है? इनसे पानी ठंडा बना रहता है। What is this? This is a cot. क्या है ये? ये है cot। स्पेलिंग ऑफ cot C-O-T, cot। C-O-T, cot। देखिए ये क्या है? ये है cot। cot मीन्स खाट या खटिया। आपने गांव में देखा होगा, इस टाइप के पलंग रखे होते हैं। इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है कॉट। कॉट मीन्स खाट या खटिया। कॉट आपको ज्यादातर गांव में, गांव वाले घरों में देखने में मिलते हैं। What is this? This is a boy. क्या है ये? ये है बॉय। स्पेलिंग ऑफ बॉय B-O by boy। B-O by boy। ये क्या है? ये है बॉय। बॉय मीन्स लड़का। बॉय को क्या बोला जाता है? लड़का।
देखिए, हमने साउंड ऑफ वॉवेल ओ वर्ड्स लर्न कर लिए हैं, उनकी स्पेलिंग हमने देख ली है कि कैसे लिखी जाती हैं, उनको कैसे बोला जाता है। अब है हमारा होमवर्क टाइम। तो आपका आज का होमवर्क है लर्न एंड राइट साउंड ऑफ वॉवेल ओ वर्ड्स। आपने इस वीडियो में जो वर्ड्स देखे हैं ना, वर्ड्स सीखे हैं साउंड ऑफ वॉवेल ओ वाले, आपको उनको लर्न करना है और अपनी कॉपी में लिखना है।